हेलो दोस्तों, यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। फिर से लेके आए एक वीडियो आपके लिए। दोस्तों ये है अपना गैस गीजर है। इसमें आवाज़ आ रही है बहुत ज़्यादा, यहाँ से बहुत ज़्यादा आग उठती है एकदम से, लुक बहुत भयंकर तरह से, और पूरा बाथरूम गूंज उठता है, इतनी भयंकर आवाज़ आती है इसमें। इसमें क्या समस्या है, उसका क्या समाधान होगा वो हम बताएंगे आपको, रिपेयरिंग भी करेंगे। एक बार आपको दिखा देते किस तरह से इसमें आवाज़ आती है। ये देखो दोस्तों, कितनी भयंकर तरीके से आवाज़ आ रही है और लुक बिल्कुल बाहर आ रही है दोस्तों। इसमें दोबारा फिर बताएंगे आपको। ये देखो दोस्तों, कितनी बाहर इसकी लुक आ रही है, बहुत भयंकर तरीके से। हम इसको रिपेयरिंग करना बताएंगे। ये अपना गैस किट है दोस्तों, ये वाला। ये गीजर ऑन होगा, गैस सप्लाई करेगा बर्नर के लिए, बर्नर को सप्लाई चालू करेगा, और जिस तरह से गैस अपना पानी को बंद कर देंगे तो ये गैस किट भी ऑटोमेटिक अपने आप बंद हो जाएगी, गैस को रोक लेगी। यहीं पे ही गैस पास नहीं हो पाएगा। इसमें समस्या क्या आ रही है दोस्तों, ये वाला गैस पासिंग कर रहा है बंद होने के बावजूद भी। सबसे पहले ये खोलना पड़ेगा अपने गैस किट। या तो ये कोई इसमें फ्लोराइड वगैरह आ गई है, कचरा वगैरह, ये प्रॉपर से काम नहीं कर रहा है। इसको खोल के फिर बताएंगे आपको क्या समस्या है क्या नहीं। बने रही वीडियो में दोस्तों। इसमें ये देखो, ये गैस को यही रोकता है, ये सप्लाई करता है, और इसमें कितनी फ्लोराइड आ रही है चारों तरफ। इसकी वजह से गैस इसको बाईपास हो रही है, गैस को ये रोक नहीं पा रहा बिल्कुल भी। गैस सीधी बर्नर पे जा रही है, और कुछ देर बाद अगर चलाएंगे तो गैस यहाँ बर्नर पे अंदर गैली हो जाती है गैस, और एकदम से ही रिसाव के कारण गैस बहुत ज़्यादा भभक के साथ आग उठती है। तो इसको साफ़ करेंगे, फिर हम आपको चेक करके बताएंगे। इसमें भी अंदर ही फ्लोराइड, इसके अंदर ही देखो दोस्तों, यहाँ भी फ्लोराइड। इसको भी अच्छे तरह से साफ़ करेंगे। सूती कपड़ा से बिल्कुल साफ़ करना है, थोड़ा सा कपड़ा को गीला कर कर, और अच्छी तरह इसको भी साफ़ करेंगे। ये गैस, इसको कोई टेक्नीशियन भाई गैस किट बोल देते इसको, कोई इसको टिक टिक भी बोलते हैं। टिक टिक इस कारण बोलते हैं, ऐसा आवाज़ करती है। दोस्तों हमने साफ़ कर दिया है। ये इसका रबड़ सीट है, ये ज़रूर लगाए, ये नहीं बोना लगाना, नहीं तो लीकेज करेगा। ये प्रॉपर से लगाना है ये। उसके बाद ये गैस किट को लगा दीजिए यहाँ। दोस्तों हमारे बिल्कुल साफ़ करके अपना गैस किट को वापस लगा दिया है, और फिर हम चेक करके बताएंगे आपको। ये देखो दोस्तों, बिल्कुल बहुत अच्छी तरह से चल रहा है। इसमें कोई आवाज़ नहीं आ रही है एक्स्ट्रा, ना कोई ये भभक मार रहा है, ना कोई लुक कोई गीजर से बाहर आ रही है। बिल्कुल बहुत बढ़िया प्रॉपर से काम कर रहा है दोस्तों। फिर हम आपको दिखाएंगे दोस्तों। ये देखो, बिल्कुल सही चल रहा है गीजर। अगर आपके साथ भी ऐसा कुछ होता है तो सबसे पहले ये गैस किट को खोल लीजिए, इसको सफाई कर दीजिए, बिल्कुल प्रॉपर से काम करेगा, कोई समस्या नहीं आएगी इसमें। हमारा चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब करिए दोस्तों। फिर मिलते हैं कोई नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। जय हिंद, जय भारत।